गोस्वामी साहब थोड़े नाराज हो गए हैं क्योंकि मैं यहाँ आ गई। सो गाइज टूवर्ड्स एंड अगर प्रेगनेंसी में आपको कोल्ड कफ थ्रोट पेन हो जाता है तो आपको क्या करना है। गाइज मैं आ गई हूँ मम्मी के घर पे और अनूप ने बड़ी मुश्किल से छोड़ा है। मम्मी बाप रे, कहते नहीं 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 जाएगी, नहीं जाएगी नहीं जाएगी। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू आवर चैनल ब्लॉग। हम लोग अभी जा रहे हैं डॉक्टर के पास क्योंकि आकांक्षा के गले में थोड़ा दर्द है। डॉक्टर ने बोला है कि जल्द से जल्द जाके आप दिखा लीजिए, इसलिए हम निकल रहे हैं। ये आकांक्षा भी रेडी हो गई है। ये वो कोई मिल गया वाले जादू लग रहे हैं, जादू। तो गाइज एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है जो कि देखने को मिलती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, विंटर्स में स्पेशली, वो है कोल्ड एंड कफ। और अगर एक बार हो जाए तो हम लोग मेडिसिन कोई भी नहीं खा सकते हैं। तो मैं डिलीवरी के बहुत पास हूँ, मैं अपने ड्यू डेट के बहुत पास हूँ, तो इस टाइम पे मैं बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकती खांसी या ज़ुकाम, स्पेशली खांसी, बिकॉज जब मैं खांसती हूँ तो बहुत पेन होता है। सो इसलिए मैं एक बार डॉक्टर को दिखाने जा रही हूँ कि कोई सेफ मेडिसिन हो तो आप दीजिए। लाने दोगी? क्यूट लग रहे हो आप, क्यूट लग रहे हो, गुट्टू पुट्टू लग रहे हो, यू नो गुट्टू पुट्टू। मैं तो गुट्टू पुट्टू, तुम तो एकदम ओपन हो ना, फैशन मारो और ठंड। फैशन नहीं, मारी शॉल लेकर आई हूँ साथ में। तो हम लोग पहले मम्मी को पिक करेंगे क्योंकि एक साथ में बड़ा बुजुर्ग, हालांकि मेरी मम्मी बड़ी बुजुर्ग है नहीं। आंटी को लेना है। आंटी मत बुला, दादी अम्मा को लेना है। मम्मी आ गई, मम्मी आ गई हैं। देखो कितनी जवान मम्मी है हमारी। जगह नहीं है, कह रही है। कोई बात नहीं मम्मी, आप बहुत पतले हो। मम्मी मैं वीडियो में बोल रही थी, कहीं भी एडजस्ट हो सकते। मम्मी मैं वीडियो में बोल रही थी मेरी मम्मी बहुत जवान है, और ये अनूप आपको दादी माँ और आंटी बुला रहे थे। कोई बात नहीं, तो क्या हुआ, नानी माँ बनने तो है ही। तो यहाँ डॉक्टर रूटीन चेकअप कर रही हैं और बता रही हैं कि जब लेबर पेन आता है तो कैसा फील होता है, बिकॉज फर्स्ट प्रेगनेंसी है तो कई बार पता नहीं चलता है। तो वही डॉक्टर ने अभी मुझे समझाया है। गाइस मैं आ गई हूँ मम्मी के घर पे और अनूप ने बड़ी मुश्किल से छोड़ा है। मम्मी बाप रे, कहते नहीं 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 जाएगी नहीं जाएगी। चलो पापा से मिल लेते हैं। पापा यहाँ पे बैठ के टीवी देख रहे हैं। आपका दामाद छोड़ नहीं रहा था। जब मैं जाती हूँ ना, मैं इस उम्मीद से जाती हूँ कि डॉक्टर कहकर नहीं बस अब होने वाला है, और वो कहता है अभी और वेट करे। सबका जो है वो दिल ऐसा हो जाता है। उन्होंने कहा अभी वेट करें, देखते हैं कि कब पेन आता है, नेचुरल पेन आएगा उसके बाद ही हम कुछ कर पाएंगे। गोस्वामी साहब थोड़े नाराज़ हो गए हैं क्योंकि मैं यहाँ आ गई। मैंने बोला 1 घंटे के लिए जाने दो मम्मी पापा के पास, पापा से मिल लूँगी। थोड़ा सा जब थोड़ा पेन वेन हो रहा है तो थोड़ा अजीब सा लग रहा है, तो मम्मी की याद आती है ऐसे टाइम पे। तो मैंने कहा बस 1 घंटा, क्योंकि मैं यहाँ पे आती नहीं हूँ, मैं अपने मायके बहुत कम आती हूँ। तो गोस्वामी साहब को ये था कि अभी मत जाओ, अभी हमें बहुत सारे काम करने हैं घर जाकर, ये बनाएंगे, रील्स बनाएंगे। तो मैंने कहा मुझे 1 घंटे छोड़ दो, इसलिए गुस्सा होकर चले गए। अभी वीडियो कॉल करके बात करूँगी। सो गाइस टूवर्ड्स एंड अगर प्रेगनेंसी में आपको कोल्ड कफ थ्रोट पेन हो जाता है तो आपको क्या करना है। पहले तो परेशान नहीं होना है और उसको जल्द से जल्द ठीक करने की कोशिश करनी है, बिकॉज अगर खांसी आपकी डिलीवरी के पास आपको हो रही है तो आपके स्टिचेस में, चाहे वो नॉर्मल डिलीवरी के टाइम हो, चाहे वो ऑपरेशन सिजेरियन के टाइम हो, आपके स्टिचेस में इशू आते हैं। ऑल्सो इनफैक्ट जब आपके पेट में बेबी होता है तो अगर आप खांसते हो तो आपको बहुत दिक्कत होती है। तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेज पे उसको क्योर करने की कोशिश करनी है। तो अगर आपको कोल्ड कफ थ्रोट पेन हो रहा है तो आपने स्टीम लेनी है, ठीक है। आप 2 टाइम स्टीम लो, गार्गल्स करो, हॉट वाटर में थोड़ा सा आप नमक ऐड करके गार्गल्स करो, 3 बार गार्गल्स करो। ये 2 काम तो आपने तुरंत शुरू कर देने हैं। उसके बाद आप गर्म पानी पियो, जितना लिक्विड ले सकते हो गर्म पानी, ठीक है। ज़्यादा गर्म उबलता हुआ नहीं, मतलब जो आप ले पाओ ताकि आपके गले को थोड़ा आराम मिले। विक्स आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो और जिंजर टी आप ले सकते हो, बट 2 कप से ज़्यादा कोशिश करना कि चाय ना लो, चाय कंज्यूम ना करो। उससे बेटर है कि आप अदरक का जूस जो है
वो ले सकते हो शहद में मिलाकर। ये सारी बातें मैं आपको डॉक्टर की बताई हुई बात बता रही हूँ, अपनी पर्सनल कोई बताई हुई बात नहीं बता रही हूँ। मेडिसिन में पैरासीटामोल आप ले सकते हो, एक पैरासीटामोल लेके आप देख सकते हो आपको आराम मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। पैरासीटामोल फीवर के लिए ही नहीं, पेन किलर का भी काम करती है और वो सेफ होती है प्रेगनेंसी में। इन केस इस सब के बाद अगर आपको थोड़ा भी आराम नहीं मिलता है तो आप अपने डॉक्टर के पास विजिट करें। ये मुझे डॉक्टर ने कफ रक्षक हनी बेस्ड हर्बल कफ फॉर्मूला, ये जो है मुझे सुबह शाम जो है 2 ढक्कन जो है गर्म पानी में पीना है, एक ये दिया है और एक एजिथ्रोमाइसिन जो है वो दी है। बट ये मेडिसिन जो है आप अपनी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही लें, अदरवाइज पैरासीटामोल सेफ होती है, वो भी आप दिन में 2 से ज़्यादा कंज्यूम नहीं कर सकते हैं। तो मैंने आपको डिटेल्स बता दी हैं और बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, बातें कम करनी है और थोड़ा पैक होके रहना है, जितना रेस्ट हो सके उतना रेस्ट करो और थोड़ा पैक होके रहो। एकदम से ब्लोअर से ठंड में मत जाओ, ठंड से ब्लोअर में मत आओ। साथ मम्मी जो है मेरी चाय ले आई है, वहाँ पे गरम गरम भाप निकलती हुई दिख रही होगी। ये मेरा पहला कप है चाय का। और मैं कचौरी भी लाई हूँ। कचौरी भी लाई है जो मैं खा नहीं सकती हूँ, सिर्फ दिखाने के लिए लाई है। नहीं दामाद से लड़कर 2 घंटे के लिए दामाद ने परमिशन दी है, सिर्फ 2 घंटे के लिए आई है तो सोच रहे हैं हम क्या क्या खिला दे। क्या खिला दे। बहुत मुश्किल से उसने बोला है, जब मैंने बोला कि मैं भी नहीं आऊंगी तुम्हारे घर में अगर तुम इसको नहीं भेजोगे, तब उसने 2 मिनट के लिए भेजा है। उनको वो बनाना था, रील्स वगैरह बनानी थी, कह रहे उनको इंस्टाग्राम पे रील्स बना लेते हैं, तो इसलिए चाय आ गई गाइस, चाय पी लेते हैं। ब्लॉग को यही एंड करते हैं इस चाय, गर्मा गर्म अदरक वाली चाय के साथ। आज है लोहड़ी, हमारे यहाँ लोहड़ी की सेलिब्रेशन भी है, तो हम लोग अभी मैं घर जाऊंगी तो आपको अपनी लोहड़ी की सेलिब्रेशन दिखाएंगे। हमारे अपार्टमेंट में नीचे जो है वो प्रिपरेशन चल रही है लोहड़ी की। तो सभी को हैप्पी लोहड़ी। और मैं ऑब्वियसली पॉपकॉर्न और मूंगफली ये सब नहीं खा सकती हूँ गले पेन की वजह से, तो मेरी तरफ से आप लोग खा लीजिएगा। तो गाइज अभी के लिए मैं व्लॉग यहीं एंड करती हूँ, गोस्वामी साहब को मनाते हैं और घर चलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बच्चों को खूब सारा प्यार दीजिए, इतनी मेहनत से ये सब बनाते हैं, आगे करेंगे तो ये आगे जाएंगे। तो मम्मी ने स्पीच दी है। गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, खूब सारा प्यार।